जय श्री राम, राधे राधे। आज मैं आपको बता दूं कि आज प्रभु जी आए हैं अयोध्या से, और मुझे ये सौभाग्य मिला कि जो मैं इनकी थोड़ी सेवा कर सकूं। और प्रभु जी कैसे हैं आप? मेरा तो मानना ये है कि पहले तो सभी दर्शकों को मेरा सादर जय श्री राम। और मैं सभी को रामलला के दर्शन के लिए और चक्रवर्ती महाराज दशरथ जी के दर्शन के लिए मैं अयोध्या सबको आमंत्रित करता हूँ। दूसरी ये खुशी की बात है कि आज परम सौभाग्य से एक छोटा सा अवसर प्राप्त हुआ मुझे पटना आने का, जो हमारे प्रिय, अत्यंत प्रिय, और प्रिय ही नहीं मतलब अत्यंत प्रिय हृदय में हमारे रहते हैं रजनीश जी। और रजनीश जी का इतना अपार मेरे प्रति श्रद्धा और विश्वास, समर्पण जो है, जब भी जिस समय भी मैं याद करता हूँ ये सहर्ष स्वीकार कर लेते हैं। ईश्वर की कृपा से कल इनके सुपुत्री का जन्मदिन था, उसमें मुझे आने का परम सौभाग्य हुआ और ईश्वर की कृपा से मैं पहुंचा। तो आज मैंने कहा कि यहाँ भी क्लिनिक पर भी मैं आऊँ और ये भी इस अवसर मिल रहा है तो मैं बहुत प्रसन्न रहता हूँ। और भगवान से मैं सदैव प्रार्थना करता रहता हूँ कि ऐसा इलाज करने वाला व्यक्ति, और इस विधा का मुझे तो कोई आज तक नहीं मिला। और ये जीवन में पहली बार ऐसी घटना घटित हुई जो हमको अचानक ये मिल गए और बिना दवा का जो इनकी इलाज है। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि दवा क्या, दुआ भी है और इनकी कला भी है जो सबके अंदर नहीं विद्यमान है। यह विधा सिर्फ भगवान कृष्ण के पास था, जो उन्होंने कुब्जा को, कुबरी को ठीक किया था इस विद्या से। वो विद्या इनके अंदर मुझे लगता है कि जन्म सिद्ध है और जन्म से ही इनके अंदर कुछ ऐसा नेचर से मिला हुआ, प्रकृति से मिला हुआ जो गुण है, ये अवर्णीय है और अतुलनीय है। तो मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि इनके हाथ में यश और कृति भगवान ऐसे विद्यमान रखें, ये दिन दुना रात चौगुना अपने क्षेत्र में कीर्तिमान स्थापित करें। ऐसी हमारी मंगल कामना है, मंगल आशीर्वाद है, शुभकामना है। आइए ना प्रभु जी को देखते हैं। हम लोग थोड़ा सा प्रभु जी को बस थोड़ा बॉडी रिलीज करते हैं, क्योंकि मैं बता दूं कि मैं तो आपको फिजिकली ठीक करता हूं, लेकिन ये जो महात्मा हैं, जो सारे महात्मा हैं हमारे हिंदुस्तान के, वो आपको मेंटली ठीक करते हैं। तो एक अलग ये ट्रीटमेंट है। जब तक तन और मन का मिलन नहीं होगा तब तक लोग स्वस्थ नहीं होगा। तो तन को स्वस्थ रखना है तो मन को स्वस्थ रखना है, मन को स्वस्थ रखना है तो तन को स्वस्थ रखना है। तो ये मैं कह रहा हूँ, और बाकी हम लोग बनते हैं आगे वीडियो में। घड़ी से लेकर वीडियो छोटा बना लो, क्या बोलते हैं, अपने पेज पे डालने के लिए। अजय जी कैमरा पोस्ट करके बड़ी मोबाइल से मेरा पैर कुछ टेढ़ा होगा कि सीधा होगा? नहीं नहीं, देख रहे ये भी तो बिल्कुल सही है प्रभु जी। पिछले बार था, थोड़ा था डिफरेंट, लेकिन अभी बिल्कुल सही है, मेंटेन है। लूज छोड़ दो, लूज लूज। रिलैक्स करो। छोड़ दीजिए, एक सांस लीजिए, छोड़िए। रिलैक्स। अभी सांस भी काफ़ी ठीक हुआ है। लंबा सांस लेंगे प्रभु जी, छोड़ेंगे। इसके
इसके बाद देखेंगे। पिछली बार मैंने नहीं किया था, इस बार देखेंगे। आप सांस लीजिए, ठीक है? ठीक है। बस थोड़ा नीचे जाएंगे प्रभु जी, इधर करवट लेना। इसको प्रभु जी ऐसे मोड़ लेंगे, बस यहाँ देंगे, इसको ऐसे पकड़ लेंगे, बस इसको ऐसे बस लूज लेंगे। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लूज, बस एक और लंबा सांस, छोड़ेंगे, बस। अब ऐसे ही ठीक प्रभु जी उधर घूम जाना है। और आगे प्रभु जी, बस ऐसे मोड़ देंगे प्रभु जी, ऐसे ऐसे, इसको सीधा रखना प्रभु जी, ऐसे बस, ये इसको लूज प्रभु जी। एक लंबा सांस, छोड़ेंगे प्रभु जी, बस एक और प्रभु जी, बस एक और प्रभु जी, बस। अब आपको उठ के बैठना है, इधर से एक रील्स बना दीजिए इसमें। मुझे थोड़ा ऐसे बस सामने देखेंगे, सामने देखो, बस। अब थोड़ा सा 2-4 कदम चलिए, 2-4 कदम चलिए। अभी कैसा लग रहा है प्रभु जी? अच्छा लग रहा है। एकदम शरीर जो है फ्री लग रहा है, ऐसा जैसे इतने सफ़र से आए चल कर के, लमसम मुझे लगता है 400-500 किलोमीटर तक चल कर आए। लेकिन अभी जो ट्रीटमेंट किया आपने तो कमर दर्द ऐसा पूरा भारीपन था, ये हल्का हो गया, फ्री महसूस हो रहा है। हमेशा मिलते रहेंगे प्रभु जी, आपको फिट रखना है मुझे। एकदम, तो आप तो हमारे हृदय में है, अब हमसे दूर जाएंगे कहाँ? एकदम प्रभु जी। जहाँ जाएंगे वो मेरे बगैर कुछ पाएंगे कहाँ? तो मुझे तो पाना ही है और हम आपको पाएंगे ही। तो दोनों का जो समन्वय है, जो प्रेम है, ये अद्भुत है। और यही अद्भुत प्रेम बनी रहे, ऐसी भगवान के श्री चरणों में प्रार्थना है। और आपके हाथ की जो जादू है, ये जादू से सभी लोग लाभान्वित हो, ऐसा मेरा मंगल कामना है, और सभी स्वस्थ हो। जय श्री राम प्रभु जी। जय श्री राम।